ओर से आप लोगों को प्रणाम। खांसी हमको हुआ तो करना क्या, तो क्या करिए आप एक एक 50 ग्राम सौंफ, 25 ग्राम बादाम, 10 ग्राम चीनी, उसके अंदर 4-5 मतलब 2-3 काली मिर्च बारीक कूट कर उसको अच्छा पानी में उबलना है। पानी के साथ पीने भी चलता, दूध के साथ पीने भी चलता। ये पीने से खांसी कम होता। पीकर देखिए। प्रणाम।